ओम नमः शिवाय। जय बजरंगबली। ये देखिए, हमने 4 लहसुन की कली ली है और एक बड़ी सुई ली है। मिट्टी का दीपक है और उसमें हमने सरसों का तेल डाला है। और उसके बाद जो है, इसको हम दीपक के लौ पर 5 से 6 मिनट तक ऐसे ही भूजेंगे। देख लीजिए, ऐसे ही भूजेंगे तो ये जल जाएगा। इसको आपको इतना जलाना है कि यदि आप इस पर इसको ठंडा करें तो ये जो है भभूत बन जाए, मलने पर भभूत बन जाए, कच्चा न रहे। ये जो है खांसी की दवा है। पुरानी से पुरानी खांसी हो, नज़ला हो, यानी कोई भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, कफ वाले खांसी हो, सूखी खांसी हो, इसके लिए ये ब्रह्मबाण दवा है। आप चाहें तो घर पर इसको बना सकते हैं। 2 साल के बच्चे के लिए 1 कली, 3-4 साल के बच्चे के लिए 3 कली, और ऐसे ही 12-14 वर्ष के बच्चे के लिए 4 कली, बड़े बूढ़ों के लिए भी 4 कली, जवान के लिए भी 4 कली, ऐसे ही भून लें। अब भूनने के पश्चात इसको जो है चुटकी में रगड़ दें और उसको जो है ये आपका दवा तैयार हो जाएगा। इसको गौ के दूध में, कच्चे दूध में लेना है आपको। गौ का कच्चा दूध 2 चम्मच मिला करके निगल जाए। तत्पश्चात 150 ग्राम चाहें तो दूध अलग से भी पी सकते हैं। भगवान भोलेनाथ सबका कल्याण करें, ये मेरी इच्छा है। हाँ प्यारे भाइयों, देखिए ये थेरेपी तैयार हो गई है। जो लहसुन हम 4 कली भुने थे वो तैयार हो गई है। अब इसमें हम 2 चम्मच दूध मिलाएंगे। इसको इसमें हम 2 चम्मच गाय का दूध मिलाएंगे। मिलाइए, मिलाइए। पुरानी से पुरानी खांसी है, ऐसे ही मिला करके पी जाइए। पुरानी से पुरानी खांसी, नज़ला जो है, लाखों रुपये की दवा ये बचाएगी। ये जो है आपके लिए बहुत बढ़िया थेरेपी है। ओम नमः शिवाय। जय बजरंगबली।